हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम वीडियो में दिखाएंगे कि क्रम्पिंग कैसे किया जाता है। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो रहेगी। तो सबसे पहले हमें अच्छे से कॉम्ब कर लेना, उसके बाद इसमें कोई सा भी हेयर सीरम ले लेना। आप अगर आपके पास सीरम नहीं है तो आप एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं या स्प्रे वगैरह आते हैं मार्केट में। तो हमें अच्छे से कॉम्ब कर लेना है। उसके बाद आप एक साइड का चाहे तो रिबन लगा दीजिए या आप क्लेचर वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। और उसको अच्छे से मुझे कॉम्ब करना है जैसे कि आप देख रहे हैं। और उसके बाद हम यहाँ पे क्रम्पिंग मशीन को चालू कर देंगे। और इसको कितने वॉट पे सेट करना है ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैंने यहाँ पे कम ही रखा है, ज़्यादा नहीं रखा है। और अच्छे से गर्म हो जाने के बाद आपको छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं, उसको अच्छे से क्रम्पिंग करनी है जैसे कि आप देख रहे हैं। हम यहाँ पे इसको अच्छे से कॉम्ब कर लेंगे। उसके बाद हमारा मशीन हीट देने लगा है और इसको अच्छे से दबाएंगे। दबाते हुए हमें नीचे से आना है, अच्छे से इसको पूरे हेयर में क्रम्पिंग कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हुआ है। क्रम्पिंग करने से हमारे हेयर में बहुत अच्छा बाउंस आ जाता है, जिससे कि हमारे हेयर डिज़ाइन आप किसी भी तरीके से बनाए अच्छे से बन जाता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं सेम ऐसे ही प्रोसेस है, अच्छे से करना है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिए। और जैसा कि आप देख रहे हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अब हमारी एक तरफ की हेयर क्रम्पिंग हो चुकी है। तो अब हम नेक्स्ट तरफ चलेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं। और अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से कॉम्ब कर लेंगे। और कॉम्ब करने के बाद हमें जैसे वैसे ही उधर किया है उसी तरह इधर भी करना है। अच्छे से कॉम्ब करने के बाद छोटे छोटे सेशन लेने के बाद इसको पुश करते हुए अच्छे से कर लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें डिजाइन भी आ जाती है। जैसे मैंने उस साइड किया था वैसे ही सेम प्रोसेस इधर भी हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरी हेयर क्रम्पिंग कंप्लीट हो चुकी है
और हम इसे अच्छे से कॉम्ब कर लेंगे। उसके बाद हमारे डमी जो है हेयर जो हैं वो हेयर स्टाइल के रेडी हैं। आप इस पे किसी भी प्रकार की हेयर स्टाइल कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना। थैंक यू सो मच वॉचिंग के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।